क्या आप जानते हैं भारत की सबसे लंबी ट्रेन इतनी विशाल है कि उसे पार करने में आपके पसीने छूट जाएंगे। इस ट्रेन का नाम है सुपरवास्की। इसकी कुल लंबाई 3.5 किलोमीटर है, जिसमें 6 ताकतवर इंजन और पूरे 295 डिब्बे जोड़े जाते हैं। यह ट्रेन इतनी लंबी है कि अगर यह किसी स्टेशन से गुजरती है तो उसे पार करने में ही लगभग 5 मिनट का समय लगता है। मतलब अगर गलती से आप इस ट्रेन के फाटक पर फंस जाएं, तो आराम से गाड़ी बंद करिए और चाय पीजिए और अपनी जिंदगी का पूरा फैसला याद कर लीजिए। वैसे क्या आप कभी लंबी ट्रेन की वजह से लेट हुए हैं? कमेंट में जरूर बताइए और लाइक सब्सक्राइब कर देना।